हमारे देश में स्कूलिंग की शुरुआत हुई थी ब्रिटिश ईरा के बाद. हाउ इम्पोर्टेंट इट इज टू हैव क्वालिटी टीचर्स एंड हाउ सिग्निफिकेंट द क्वालिटी ऑफ टीचर इज इन एनी सिस्टम ऑफ एजुकेशन. बहुत बार ऐसा हुआ कि हम बोलते हैं ट्रेनिंग खत्म होगी 5 बजे, बट टीचर उसके बाद भी बैठे हैं, 6 बजे तक बैठ रहे हैं, आपस में डिस्कस कर रहे हैं, कई बार हमारे साथ डिस्कस कर रहे हैं. In this regard, this particular train, Patang training is a bit different from other trainings they might have attended earlier. All teachers, they sacrificed their vacation and attended this training. I believe that the children they are working with, they are being identified as low achievers and slow learners by the regular teachers. And our teachers in that way are in a very, very special position of creating confidence among these children. Learning, they have been reading, they have been taking assignments home. More than 8 hours they are working for this program. So, this program has started in 95 in 2 municipal schools and in some slum communities. We wanted to help the children who are finding it very difficult to cope up with their regular subjects due to various reasons, and due to that their academic growth is not happening. We started a program to help them, support them with some kind of a coaching classes. So this was like a coaching class initially, and teachers used to teach them like a tuition concern, whatever subjects they're finding it difficult, homework pura karna, those kind of things. But then dheere we started bringing some kind of quality elements into it. We wanted to make it into a perfect fitting module for the school setup. So which is why we thought we should also create some module kind of a thing which will keep their attention as well as also help them grow academically, and then bridge the gap between their whatever learning gap is required for their current level. When the child is reaching 7th or 8th grade, the child has a gap of minimum 3 to maximum 5 years. So this is the biggest issue for the children who are appearing for 10th. By the time they go to 10th, they are not able to really read and write properly. They can't even write lessons. So their basic foundation has to be strong, which is came out very strongly. We designed a module for elementary education, which is grade 1 to grade 5. We thought we will first build a strong foundation for the children who are from grade 1 to 5. So, तीन parts हैं इस training के. Majorly तीन parts में हमने सोचा था कि ये training होगी और हो भी रही है. एक part है जो mathematics pedagogy के ऊपर को डील कर रहा है, दूसरा पार्ट लैंग्वेज पेडागोजी के अराउंड है, और थर्ड पार्ट है जिसे हम बोल सकते हैं एजुकेशन के एम्स और चाइल्ड डेवलपमेंट का साइकोलॉजी का थोड़ा सा मिक्स है. सो उसमें कीपिंग इन माइंड पतंग स्टूडेंट्स, देर आर डिफरेंट सेशंस, लाइक फॉर एग्जांपल एम्स ऑफ एजुकेशन, देर आर वन सेशन ऑन चिल्ड्रंस राइट, देर इज़ वन सेशन ऑन वॉट इज द इकोलॉजिकल थियोरी ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट, सो हाउ पर्टिकुलर चिल्ड्रन डील विद सर्टन काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स एंड how what should be the pedagogy for different children in different spaces. These are the three different aspects of this training. इस ट्रेनिंग में हमारा एक जो मेन फोकस है वो यही है कि हम अपने शिक्षक को इस लायक बनाएं कि वो भाषा को फोनेटिक अप्रोच यानी कि ध्वनि वर्ण पद्धति से ना सिखा के एक समग्र अप्रोच यानी कि होलिस्टिक अप्रोच के साथ पढ़ाएं, वो मेन फोकस है. जिसके लिए हम इस चीज़ पर ज़्यादा ध्यान देते हैं कि किस तरह से बच्चे की बोली भाषा जो है, स्पोकन लैंग्वेज जो है, उसको क्लास में यूज़ किया जा सके, उसको एक्सप्लोइट किया जा सके. और जो पढ़ना है, जो लिखना है, अभी जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बोला कि बच्चों को बहुत सारे शब्द ऑलरेडी आते हैं क्लास में आने से पहले, तो क्यों ना हम वहाँ से शुरू करें, जो चीज़ जानते हैं वहाँ से शुरू की जाए, बजाय वो पढ़ाने के जो उनको नहीं आता है. हम में से कोई भी प्योर मराठी या प्योर हिंदी नहीं बोलता, लेकिन आप स्कूल में अगर जाते हो तो स्कूल में हमारी किताबें जो टेक्स्ट बुक हैं, चाहे वो एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक हैं, चाहे महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की टेक्स्ट बुक्स हैं, उनमें जो मराठी है, उनमें जो हिंदी यूज़ होती है, वो शुद्ध भाषा की कैटेगरी में आती है. तो ये एक बड़ा डिस्कनेक्ट बच्चे के लिए क्रिएट हो जाता है कि जो भाषा, जो शब्द उसने कभी सुने नहीं है, जिस तरीके से भाषा बोलना उसने सीखा नहीं है अब तक, वो तरीका हम उसको
स्कूल में सिखाने लगते हैं, तो ये जो एक्सपेक्टेशन है प्योर शुद्ध भाषा की वर्सेस बोली भाषा, या फिर जो बोली भाषा को नकारा जाता है स्कूलों के अंदर, आई थिंक उसको भी थोड़ा बदलने की ज़रूरत है। तो इस ट्रेनिंग में हमारा एक फोकस ये भी है कि हम बच्चों की बोली भाषा को क्लास के अंदर ला पाएँ, वहाँ से शुरुआत की जाए, नोन टू अननोन जाएँ बजाय। ट्रेनिंग का जो एक साल से ही पिछले जना ऐसे चल रहा था, मतलब बीच में टीचर्स के टेस्ट ले रहे थे और टीचर्स से ही डिस्कशन कर रहे कि देखिए अभी मैथ्स में हमें ही कॉन्सेप्चुअल नॉलेज हमारा ही वीक है तो हम बच्चों को कैसे पढ़ाएं। तो वहां से एक तरह से मैं बोलूंगा कि मैथ की ट्रेनिंग का एक उनके माइंड में एक शोर तरह से हमने पहले क्रिएट कर दिया था कि अच्छा मैथ्स मतलब हमारा ही वीक है तो हमें कॉन्सेप्चुअल नॉलेज को अप्रोच करना है। तो वो ओपननेस तो थी ही कि मैथ का हमारा ही वीक है तो हमें समझना है, उसके साथ साथ मैं भी थोड़ा सा हल्का सा डर भी होगा कि अरे मैथ्स तो मुश्किल चीज़ है जो हमें ही नहीं आती है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान मतलब ये ग्राउंड थोड़ा सा मैथ्स की ट्रेनिंग के लिए सेट था। दूसरा जो पॉइंट है कि अलग अलग तरीके से कैसे अप्रोच किया ट्रेनिंग में नई चीज़ों को लेके, जो प्राइमरी ग्रेड्स हैं ना उसमें मैथ्स की अप्रोच ही होनी चाहिए। प्राइमरी ग्रेड मतलब बिल्कुल छोटे बच्चे हैं, फर्स्ट टू फिफ्थ छोटे बच्चे हैं, उनके लिए मैथ्स की बाकी चीज़ों के भी स्पेसिफिकली मैथ्स की अप्रोच है कंक्रीट टू पिक्टोरियल एंड देन एब्स्ट्रैक्ट। कुछ कुछ ऐसी चीज़ें हमने ढूंढी जैसे मतलब वो ऐसे निकल गया है कि कुछ एक ऐसी गेम्स हैं मैथ्स की जिनको समझने में शायद बच्चे को बहुत मुश्किल होगी शुरू में, बट अगर वो उस गेम को पकड़ लेगा और वो रेगुलरली उस गेम को अलग अलग तरीके से खेलेगा तो उस एक गेम से चार पांच अलग अलग कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो टच होंगे। फॉर एग्जांपल एक गेम है हमारी उसको वैसे स्किप काउंटिंग का नाम दिया जा सकता है और एनसीईआरटी बुक में भी है कि मतलब अलग अलग एनिमल्स हैं, एक थ्री स्टेप्स का जंप लेता है, एक फोर का, एक फाइव का, एंड उसके अराउंड फिर अलग अलग क्वेश्चंस हैं। ये गेम स्किप काउंटिंग में इंपॉर्टेंट है, रिपीटेड एडिशन में इंपॉर्टेंट है, सेम गेम का मल्टीप्लीकेशन में हमने यूज़ देखा, हमने देखा फ्रैक्शन में भी कैसे यूज़ हो रही है। तो ये कुछ है कि कैसे मतलब इस तरह की बेसिक चीज़ें जो ट्रेनिंग से निकलती है। All teachers, they sacrificed their vacation and attended this training, and though they are gaining so much, but it will help them as well as the organization very well. So we are hoping for a very good pilot now. This program will be piloted in 10 to 12 centers in the coming year from July, and we are hoping for a very good pilot, and then based on the pilot we will expand the program. पहले तो सुबह से शाम तक यहाँ ट्रेनिंग चलती है 10 से 5, और कुछ कुछ लोग दो दो घंटे से दूर आ रहे हैं, एक तरफ को दो दो घंटे ट्रैवल करने के लिए लग रहा है। उसके बाद जाके वो होमवर्क भी कर रहे हैं, मतलब जो भी होमवर्क उनको मिल रहा है, मतलब घर पे भी काम रहते हैं और फिर घर पे काम करने के बाद होमवर्क करना, फिर अगले दिन आना, और वही शिद्दत से पूरा हर दिन प्रतिदिन रूटीन करना। एनी सिस्टम ऑफ एजुकेशन विल बी अ रिफ्लेक्शन ऑफ द क्वालिटी ऑफ टीचर इट हैज। So we had this notion in mind about the quality of teachers, and also we were aware that teachers operate from their personal notions of their childhood, how they have been brought up, what study material they have referred to, what pedagogy they have undergone. We are also aware of that. So we have tried to create this training as a space where they are reflecting on their own selves, they are thinking about the way they think, they are thinking about their strengths and weaknesses, about their own children. So it's in this regard, this particular Patang training is a bit different from other trainings they might have attended earlier. Poonam, Rajinder and Vikas, all of them have done. They actually gone beyond the expectations, and they have been working very hard on making it. See, we do the work from 10 to 5, it's a monotonous job, but then owning this, understanding the nuances of each and every teacher, and then it's like a classroom they have created, it's a BEd course they have created, which is fabulous, and I feel they need a pat on their back, and it's very, very appreciated. I actually like the whole thing, and I have no words to appreciate them. Very, very well thought of and very, very well executed. हा प्रश्न अवघड आहे, तरीही हे सगळ्यात फेवरेट म्हणजे राजेंद्र सर, पूर्णा मॅडम आणि विकास।
favorite teacher? Who's the favorite one? All 34. For a mother, all children are same. ये तो decide करना थोड़ा सा मुश्किल है. There will be times when we'll get messages at 2 AM. अगर मैं फेवरेट बनाने लगा तो मैं भी वैसे ही टीचर बन जाऊंगा जैसा हम उनको नहीं बनाना चाहते. पर हाँ मतलब जो लोग एक्चुअली रेगुलर होमवर्क कर पाते थे उनके तरफ मतलब ना चाहते हुए भी थोड़ी सी अफेक्शन आ जाती थी.